अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? सब ठीक ठाक है भाई। मैं इस वक्त शफीक कैटल फार्म में मौजूद हूँ। ये बछड़ा है, इसका नाम केटू है और इसका लगभग वज़न 25 मन है। तो आप लोग वीडियो एंजॉय करें, लाइक कमेंट ज़रूर करें और सब्सक्राइब नहीं किया हुआ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।